नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जा रहे हैं मेरी छोटी बेटी के स्कूल फंक्शन में। ये हम पहुंच चुके हैं। ये हमने इधर गाड़ी पार्क की। मैं और मेरी छोटी बेटी आस्था हम थोड़ा सा यहाँ पे घूम रहे हैं और मेरे पति भी साथ में हैं। थोड़ा सा यहाँ का नज़ारा हम देख रहे हैं, बहुत अच्छा। यहाँ हमने फ़ोटो शूट किया और अब हम बढ़ रहे हैं फंक्शन हॉल की तरफ। इस हॉल में बच्चों के लिए करियर गाइडेंस होने वाला है और यहाँ स्कूल वालों ने नाश्ते की व्यवस्था भी कर रखी थी। जाते जाते मैंने आस्था की फ़ोटो खींची। अब हम आ गए अपने फेवरेट होटल खाना खाने। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।